हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आप सबका फिर से मेरी चैनल पर। मैं हूं जिग्नेश पटेल एंड आप देख रहे हो कनाडा टॉक्स। अगली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि यहाँ पे 1 फुट का जब स्नोस्टॉर्म आया था उस टाइम पे मॉन्ट्रियल के क्या हालात थे। और आज की ये वीडियो उसके दूसरे दिन की है। मीन्स जब वो स्नोस्टॉर्म आया था उस टाइम पे मैंने वो रिकॉर्डिंग रात को की थी, और उसके बाद नेक्स्ट दिन क्या हालात थे वो अभी मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। जैसे कि अभी आप देख रहे हो, ये सेंट लॉरेंट का इंडस्ट्रियल इलाका है। और यहाँ पर आप देखो, रोड के ऊपर अभी भी बहुत सारी स्नो है। आसपास में तो आपको ढेर देखने को मिलेंगे, मगर आप रोड पे देखोगे ना तो रोड पे भी अभी बहुत ही ज्यादा स्नो है। क्योंकि यहाँ पे वो लोगों ने रात को स्ट्रीट क्लीन की थी, मगर उसके बाद भी ये सिनारियो है। तो जो फ्रिक्वेंटली जो स्ट्रीट यूज नहीं होती है ना, वहाँ पे यही सिनारियो होता है। जैसे कि अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पे रोड के ऊपर स्नो है, क्योंकि ये अंदर की स्ट्रीट है। जब हम मेन स्ट्रीट पे जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि मेन स्ट्रीट इन्होंने क्लीन की हुई है। देखो, अभी हम आ गए हैं रियू थीमेंस के ऊपर, और ये रियू थीमेंस है। और यहाँ पे आप देखो, ये मेन स्ट्रीट है। तो यहाँ पे आपको स्नो क्लीन की हुई देखने को मिलेगी। और आसपास का सिनारियो आप अभी देख लो। आसपास अभी बहुत सारी स्नो है। नेचुरली डिवाइडर बन गया है। वहाँ वैसे वहाँ पे डिवाइडर है, मगर इतना बड़ा नहीं है अभी जैसे आपको दिख रहा है। मगर वो सब स्नो है। और हर एक जगह पे देखो, आप पार्किंग में आपको स्नो के ढेर देखने को मिलेंगे। तो वो आम बात है यहाँ पे। जब भी स्नो स्टॉर्म आता है या फिर जब भी स्नोफॉल होता है, उसके बाद जो पार्किंग की स्नो होती है ना, वो एक साइड में ये लोग ऐसे इकट्ठा कर देते हैं और वो अपने आप पिघल के जाती है। जब समर आएगा ना उस टाइम पे वो पिघलेगी। तब तक ये जो पहाड़ बना के रखे हैं ना स्नो के, वो वैसे के वैसे रहेंगे। और जब इतनी तादाद में स्नो गिरती है ना, उसके बाद जो स्ट्रीट पार्किंग होता है या फिर आपने पार्किंग आपके पार्किंग लॉट में कार को किया हुआ है, तो वहां पे आपको सुबह सुबह में वो सब क्लीन करना पड़ता है। अभी देखो, ये हमारे सामने जो है ना वो है स्नो प्लोअर। कैसे वो ढेर बना रहा है वो देखो। साइड से स्नो हटा के एक जगह पे वो इकट्ठा कर रहा है। बस ऐसे ही ये लोग साइड में कर देते हैं। जो भी स्नो होती है ना वो साइड में ऐसे ढेर लगा के रख देते हैं। तो जब भी ऐसा कोई स्नोस्टॉर्म आता है उसके बाद जो गाड़ियां बाहर पार्क करते हैं, जिनका बेसमेंट में पार्किंग नहीं है या फिर बिल्डिंग के अंदर के साइड में पार्किंग नहीं है, उनको थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। क्योंकि सुबह सुबह में उनको सब स्नो जो कार के ऊपर पड़ी हुई है वो सारी स्नो उनको रिमूव करनी होती है, और उसके बाद वो गाड़ी यूज़ कर सकते हैं। और उसके आसपास में इतने सारे स्नो के ढेर लगे हुए होते हैं ना। यहाँ पे देखो कुछ एक्सीडेंट हुआ है। जो स्नो के ढेर लगे हुए होते हैं ना, वो स्नो के ढेर में गाड़ी को वहां से बाहर निकालना जो है ना वो बहुत बड़ी टास्क है। और अगर आपका पार्किंग बाहर है तो आपको वो मशक्कत करनी पड़ेगी। ये जो पूरा इलाका है ना वो इंडस्ट्रियल इलाका है। यहाँ पे बहुत सारी फैक्ट्रीज और वो सब है। और नॉर्मल केस में यहाँ पे वैसे भी इतना ट्रैफिक होता नहीं है। आज तो हालांकि ट्रैफिक काफी कम है, मगर यहाँ पे नॉर्मल केस में भी यहाँ पे इतना ज़्यादा ट्रैफिक नहीं रहता है। तो यहाँ पे वो लोग स्नो क्लीन करने में थोड़े लेजी है। वो होता है मगर बाद में करते हैं।
वो तो शुरू शुरू में जो होता है ना, वो खाली रोड यूजेबल कर देते हैं कि आप रोड पे ड्राइव कर सकते हो, मगर वो उतना अटेंशन इस रोड को नहीं देते हैं, इस साइड के रोड को। जहाँ पे ज्यादा यूज होता है ना, वहाँ पे वो लोग फ्रिक्वेंटली उसको क्लीन करते रहते हैं। जैसे कि अभी हम रियो कैवेंडिश के ऊपर आ रहे हैं, तो ये जो रियो कैवेंडिश है ना, वो रियो कैवेंडिश वो लोग क्लीन करते रहते हैं। और ये सामने जो दिख रहा है ना, वो है लिफा फार्म। जो मॉन्ट्रियल में जो स्टूडेंट है ना, उनको पता होगा। बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट यहाँ पे लिफा फार्म में जॉब करते हैं। पे भी अच्छा है, करीबन $18 के आसपास वो लोग देते हैं। ये जो है ना मेरे राइट साइड पे आपको दिख रहा है ना, वो है लिफा फार्म। और ज्यादातर 70 to 80% यहाँ पे जो भी लोग काम करते हैं ना, वो इंडियन है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं। और आप अभी देखो, दोनों साइड पे कितनी स्नो के ढेर लगाए हुए हैं। और यहाँ पे अभी रोड की कंडीशन है ना, वो भी थोड़ी स्लिपरी है। ऐसा नहीं है कि रोड इजी है, रोड स्लिपरी है। और ये भी मेन स्ट्रीट है, तो मेन स्ट्रीट उन्होंने क्लीन की हुई है। मेन स्ट्रीट पे वैसे तो इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। जो अंदर अंदर की स्ट्रीट होती है ना, वहाँ पे प्रॉब्लम होता है। अभी हम अंदर की स्ट्रीट पे जाने वाले हैं, उस टाइम पे आप सिनारियो देख लो क्या है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको साइड में कार पार्क की हुई देखने को मिलेगी, और वहाँ पे उसके पास में देखो बर्फ के कितने ढेर लगे हुए हैं। एक्चुअली ये टू वे ट्रैफिक के लिए है ये स्ट्रीट, मगर अभी जो स्नो पड़ा हुआ है ना, उसके रीजन से लोगों ने गाड़ियां रोड के ऊपर पार्क की है। तो आप देखो, अभी स्ट्रीट खाली एक गाड़ी जा सकती है, इतनी नैरो हो गई है। एक्चुअली ये टू वे ट्रैफिक के लिए मीन्स दोनों साइड से ट्रैफिक फ्लोलेसली इसकी ऊपर आता जाता रहता है। मगर अभी की कंडीशन आप देख लो, दोनों तरफ आप गाड़ियां देखो। जो गाड़ियां रात से पड़ी हुई है उसके ऊपर आप स्नो देखो, और जिन्होंने गाड़ियां हटाने की कोशिश की है, उन्होंने कैसे आसपास में स्नो हटाकर क्लीन किया हुआ है, वो भी आप देखो। अगर आप कनाडा में आ रहे हो ना, तो ये सब की प्रिपरेशन रखना। इसके लिए आप प्रिपेयर रहना, क्योंकि ये नॉर्मल है, विंटर में आपको ये सब करना पड़ेगा। अगर आपकी बेसमेंट में पार्किंग है, या फिर आपके बिल्डिंग के अंदर पार्किंग है, तो आपको ये सब नई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। मगर आपको रोड पे गाड़ी पार्क करनी पड़ी, तो ये सब आपको सुबह सुबह में हटाना पड़ेगा। देखो क्या बहुत सारी गाड़ियां ऐसी है जिसके ऊपर अभी भी स्नो क्लीन नहीं की हुई है। और कुछ कुछ जगह पे जिन्होंने गाड़ियां हटाई है ना, उन्होंने स्नो हटा के फिर उन्होंने गाड़ियां निकाली हुई है। तो ऐसा सिनारियो आम बात है। और जब भी ऐसा स्नोस्टॉर्म आता है, उसके बाद सिनारियो यही होता है। आप 3-4 दिन बाद देखोगे तो ये सब क्लीन हो गया होगा। ये सारा स्नो है ना, वो कॉरपोरेशन वाले यहाँ से भर के ले जाएंगे। मगर अभी के ये हालात है। तो अभी हम आ गए हैं हमारी बिल्डिंग में। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सबको जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे।